हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सभी। तो मैं लास्ट वीडियो BM800 माइक की आपके साथ इसका अनबॉक्सिंग और इसका कुछ इफ़ेक्ट्स आपको दिखाए थे। पर जो मैंने फील किया था उसमें BM800 माइक के साथ भी हिस साउंड आ रहा है। तो ये वीडियो में मैं एक ऑडासिटी ऐप है जो विंडोज़ और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों के लिए काम करती है और ये फ्री ऑनलाइन अवेलेबल है। इसका मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी दिया है। तो इसके इफ़ेक्ट मैं अपना बिना ऑडासिटी ऐप के साथ और आफ्टर ऑडासिटी ऐप से क्या इसमें डिफरेंसेस आए, यही आज की वीडियो का मेरा टॉपिक है। तो चलो देखते हैं मेरे साथ। तो यही इफ़ेक्ट्स अब मैं जिंग यू BM800 माइक के साथ मैं वही वाला गाना गा रहा हूँ और अब देखते हैं कि इसके इफ़ेक्ट्स कैसे हैं। तो वही गाना, मेरे महबूब कयामत होगी। तो सबसे पहले आपने वो एरिया सेलेक्ट करना है जो आपने म्यूट करना है, जहाँ जहाँ से हिस साउंड आ रहा हो। तो ये मैंने सेलेक्ट करके इफ़ेक्ट में गया हूँ। यहाँ पे नॉइस रिडक्शन ऑप्शन सेलेक्ट किया है। मेक श्योर ये आप 14 या 12 रखें और गेट नॉइस इफेक्ट्स क्लिक कर दिया मैंने। फिर मैंने कंट्रोल A प्रेस करना है ताकि ये इफ़ेक्ट सारी जगह आ जाए। फिर मैंने जाके फिर इफ़ेक्ट्स पे क्लिक किया और रिपीट नॉइस रिडक्शन ऑप्शन सेलेक्ट किया। ये अभी कन्वर्ट हो गया, ये पूरे मेरे ऑडियो पे इसके इफ़ेक्ट्स आ चुके हैं। अब आपने इफ़ेक्ट पे दोबारा क्लिक करके इक्वलाइजेशन ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये मैंने क्लिक कर दिया है। अब आपने इस पे जाना है सिलेक्ट कर्व। इसमें आपको कुछ ऑप्शंस आएंगे, इसमें बास बूस्ट पे मैंने क्लिक किया है। और यहाँ पे आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है, अपने जो डेसिबल्स हैं आपने वो बिटवीन 3 to 6 डेसिबल के बीच में रख लेना है। नेक्स्ट आपने जाना है 4000 हर्ट्स पे और यहाँ से आपने एक लेवल राइट सेलेक्ट करके इसको भी मेक श्योर आपने 3 to 6 डेसिबल के बीच में रखना है। तो ये सेटिंग्स हो गई हैं। तो ये मैंने ओके प्रेस कर दिया, इफ़ेक्ट्स आ गए हैं। अभी इसी को मैंने ट्रैक को MP3 में मैं एक्सपोर्ट करके अपनी सेम उसी वीडियो पे अटैच कर दूंगा। ये MP3 कन्वर्ट हो गई है और जहाँ पे मेरी उस वीडियो पे हिस साउंड था तो ये वहाँ पे इफ़ेक्ट्स इसके आ जाएंगे। ये आप कोई भी नाम दे सकते हैं फाइल का। मैंने विदाउट हिस साउंड अपना कोई भी एक नाम दे दिया और ये कन्वर्ट हो गई है MP3 में फ़ाइल। तो चलो देखते हैं इफ़ेक्ट। तो यही इफ़ेक्ट्स अब मैं जिंग यू BM800 माइक के साथ मैं वही वाला गाना गा रहा हूँ और अब देखते हैं कि इसके इफ़ेक्ट्स कैसे हैं। तो वही गाना, मेरे महबूब कयामत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी, मेरी नजरें तो गिला करती हैं, तेरे दिल को भी सनम तुझसे शिकायत होगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह डिफरेंस पता चल रहा होगा। तो आने वाले वीडियोस में मैं अपनी इसी माइक को ज़्यादा यूज़ करूँगा अपने वीडियोस के लिए, ताकि आपको मेरी ऑडियो जो थोड़ी बहुत ही उसमें कमी थी वो अब ना रहेगी। और ये वीडियो अच्छी लगी और इस जिंगयू का BM800 का मैंने प्राइस और डिस्क्रिप्शन, मैंने अमेज़ोन से ये बाई किया है, ये नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और इसको सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करना ना भूलें। फिर मिलते हैं जल्दी।